सकते हो दोस्तों, वो हमारे हस्बैंड जी हैं। और ये घर बन गया है, बहुत बन गया है यहाँ में। ये पार्क टाइप के है, देख रहे हैं, सब गिरा गया। जंगल देख रहे हो, देखिए घर बहुत सारा बन गया है इसमें, और घास जंगल बहुत है, देख रहे हो। आइए जो देखिए, ये मधु देवी मेरा नाम, वीडियो बनाने गई है मधु देवी। देखिए ना, आप लोग जूम करके दिखा रहे, देख रहे हैं, मधु देवी थोड़ा थोड़ा एम दिख रहा है। ये मेरा ज़मीन है,